इस कुर्सी पर बैठे आदमी ने सोचा क्यों ना अपने हाथों से एक चिड़िया पकड़कर अपने बच्चों को हैरान किया जाए। आदमी ने बड़ी शांति से इंतजार किया और जैसे ही एक चिड़िया उसके पास आई उसने तुरंत अपने हाथों से उसे दबोच लिया। डर के मारे चिड़िया ने भी आदमी की उंगली को अपनी चोंच से कसकर पकड़ा, जिसने वहाँ खड़े सभी बच्चों को और भी हैरान कर दिया। आदमी ने उंगली छुड़वाने के लिए उसे खाना देने की भी कोशिश करी, मगर चिड़िया ने खाना लेने से मना कर दिया। लेकिन दूसरी बार में चिड़िया मान गई और आदमी की उंगली को छोड़ दिया। हालांकि चिड़िया बहुत कंफ्यूज थी कि ये आदमी उसकी मदद कर रहा है या उसे पकाकर खाने वाला।